हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल डेली नीड्स। आज हम देखने वाले हैं अमरूद तुलसी युक्त अडूसा कंपाउंड। ये एक कफ सिरप है। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये तुलसी युक्त अडूसा कंपाउंड कफ सिरप है। ये कफ सिरप बहुत ही अच्छा है आपके कफ के लिए। ये अमरूद फार्मास्यूटिकल का एक प्रोडक्ट है। ये बहुत ही अच्छा है आपकी खांसी के लिए। ये इसमें तुलसी अडूसा उसके साथ है और आपको और भी आयुर्वेदिक इसमें प्रोडक्ट मिल जाएगी जो इसमें यूज़ किए हुए, जैसे कि यास्टी वसा, तुलसी, मधुरिका, सुंठी, हरितिका, ऐसे वाले बहुत सारे जो आपके जो कफ है वो कम करने में मदद कर सकता है। ये और आपको ऐसे ही कफ सिरप चाहिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्स प्रोवाइड किए, वहाँ पे आप जाके देख सकते हो और परचेज भी कर सकते हो। आपको वहाँ पे डिस्काउंट्स और ऑफर्स भी मिल जाएगा। और ये जो तुलसी युक्त अडूसा कफ सिरप है, ये बच्चों के लिए भी और बड़ों के लिए भी फ़ायदेमंद है। ये आप बच्चों के लिए 1 टीस्पून 3 से 4 बार डेली दे सकते हो और बड़ों के लिए 2 चम्मच 3 से 4 बार ले सकते हैं आप। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। ये बहुत ही अच्छा कफ सिरप है और इसकी आपसे खांसी भी ख़त्म होने में मदद होगी। इसका नेट कंटेंट 100 ml है और ये MRP इसकी 90 रुपीज़ है। मतलब ये 90 रुपीज़ में आपको मिल जाएगा और आपको ये आपकी खांसी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आपको ये यूज़ करना चाहिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।